ए माहे रमजान जरा आहिस्ता चल, अभी काफी कर्ज चुकाना है। अल्लाह को करना है राजी और गुनाहों को बख्शवाना है। कुछ ख्वाब हैं जिन्हें लिखना है, उनकी ताबीरों को पाना है। कुछ तौबा बाकी हैं अभी और रब को हमें मनाना है। जन्नत का करना है सौदा, दोज़ख से खुद को बचाना है। ए माहे रमजान जरा आहिस्ता चल, अभी काफी कर्ज चुकाना है।